हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज हम जो है ना वो ह्यूमन हार्ट के बारे में जो सीखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और साथ में बेल लाइक के बटन को भी दबाते जाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो चलें दोस्तों, टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बात करेंगे हम हार्ट के बारे में। तो कहता है कि हार्ट एक मस्कुलर ऑर्गन है, यानी कि कोनिकल होलो मस्कुलर ऑर्गन, यानी कि अंदर से हार्ट जो है ना वो खाली होता है। और हार्ट का काम होता है कि बॉडी को जो है ना वो ब्लड सप्लाई करे। दोस्तों अगर हम इसके साउंड की बात करें तो आम रूटीन में जो हम बातें सुन सकते हैं, वैसे जो है ना हम दिल की आवाज़ जो है ना नहीं सुन सकते। तो इसके लिए हमें एक आला इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करना पड़ता है, स्टेथोस्कोपी। उसके ज़रिए हम अगर इसकी आवाज़ सुने तो दो किस्म की आवाज़ हमें सुनने को मिलेगी, एक लब और डब। लब डब। तो दोस्तों लब की आवाज़ तब आई जब हमारा जब हम दिल जो है ना वो बॉडी की तरफ ब्लड पंप करेगा, और डब की आवाज़ तब आएगी जब खून वापस दिल में आएगा। और अगर हम इसकी साइज़ की बात करें तो ये बंद मुट्ठी के बराबर इसका साइज़ होता है। और इसके वेट की बात करें तो 300 ग्राम जो है ना वो मेल में इसका वेट होता है और 250 ग्राम फीमेल में। और ये दोस्तों ह्यूमन हार्ट जो है ना वो इंसान के लेफ्ट साइड की तरफ ज़्यादा झुका हुआ होता है। दोस्तों अगर हम इसके चैम्बर की बात करें तो देयर आर 4 चैम्बर्स ऑफ हार्ट। इसमें जो है ना वो 2 आर्टरिया और 2 वेंट्रिकल्स। तो 2 आर्टरिया में जो है ना वो ऊपर वाली साइड पे राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम, और दूसरा जो है ना वो 2 वेंट्रिकल्स हैं। तो दोस्तों अगली वीडियो में हम इसके वाल्व्स के बारे में डिस्कस करें। उतनी देर के लिए